अस्सलाम प्यारे बच्चों, क्लास 6 की इंग्लिश हम पढ़ रहे हैं। ए टेल ऑफ टू बर्ड्स, पेज नंबर 105। पहला पैरा इसका। डेज पास्ड एंड द बेबी बर्ड्स बिकेम बिग बर्ड्स। वन डे द किंग ऑफ द कंट्री came to the forest to hunt. He saw a deer and rode after it. It ran deep into the forest, followed by the king. Soon the king lost his way and didn't know where he was. इस पैराग्राफ में ये कहता है कि कई दिन गुजर गए कि बेबी बर्ड जो थे ये जवान हो गए, बड़े हो गए, ग्रो अप हो गए। तो एक दिन उस मुल्क का बादशाह जंगल में शिकार करने पहुंचा। उसको वहाँ एक हिरन नज़र आ जाती है और वो उसके पीछे चला जाता है। लेकिन हिरन जो होती है वो भाग जाती है, एक घने जंगल में चली जाती है। वो बादशाह उसके पीछे पे जाता है जब, तो उसको अपना रास्ता भूल जाता है और वो ये सोचता है कि भाई मैं कहाँ पहुँच गया हूँ और कहाँ